ਸਾਨੂੰ ਜੈਮ ਸੀ ਦੀ ਜੈਮ ਸੀ ਦੀ ਜੈਮ ਸੀ ਦੀ ਆਪਣਾ ਇਕਬਾਲ ਜੀ ਬਾਬਾ ਸਟੱਡੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੀ ਪੋਥੀ ਮੁਕਾਸ਼ਵਾ ਬੁੱਕ ਆਫ ਰੈਵਲੇਸ਼ਨ ਔਰ ਹਾਂਜੀ 20 ਚੈਪਟਰ ਉਹਦੀਆਂ 4 ਤੋਂ 10 ਆਇਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਸਟੱਡੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆ ਅਗਲੀ ਸਟੱਡੀ ਕੰਟੀਨਿਊ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲੇਨੀਅਮ ਆ ਜਿਹੜੀ ਯਿਸੂ ਦੀ 1000 ਸਾਲਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਆਉਣੀ ਆ ਉਹ ਕਦੋਂ ਆਉਣੀ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਵਾਕਿਆਤ ਹੋਣੇ ਆ ਕੀ ਹਾਦਸੇ ਜਾਂ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜੇ ਈਵੈਂਟਸ ਹੋਣੀਆਂ ਹੈਗੀ ਅਤੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਕੰਮ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਆ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਅਤੇ ਵੀ ਉਹਦੀ ਅਮੈਨ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਹਾਂਜੀ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਪੁਆਇੰਟ ਬੋਲ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਦੇਖਾਂਗੇ ਭਈ ਇਹ ਜੇ ਤਾਂ ਇਹ ਰਾਜ ਹੋਣਾ ਅਤੇ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜੀ ਹਾਂਜੀ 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 ਯਾਨੀ ਅਕਸਰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਟ ਯਾਨੀ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਇਲੈਕਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਹਨਾ ਇਹ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਵੋਟਾਂ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਵੋਟਾਂ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਅਤੇ ਇਹ ਹੋਣੀ ਹੈ ਅਸਲੇ 'ਚ ਆਟੋ ਕ੍ਰੀਏਟ ਆਪੇ ਬਣ ਜਾਣੀ ਆਪੇ ਬਣਨੀ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦਾ ਰਾਜ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਿੰਗ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਥੀਓਕ੍ਰੈਟਿਕ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਥੀਓਕ੍ਰੈਟਿਕ ਯਾਨੀ ਕਿ ਖੁਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਖੁਦ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਚਲਾਏਗਾ ਯਾਨੀ ਇਹ ਪੂਰਾ ਕੰਟਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕੋਲ ਹੋਣਾ ਖਾਲੀ ਇਸਰਾਇਲ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖੋ ਔਰ ਇਹਦੇ ਲਈ ਬੜੀ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀਆਂ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਫਸੀਜ਼ ਹੋਈਆਂ ਦੀਆਂ ਨੇ ਸਾਮ ਜਿਹੜਾ ਭਜਨ ਦੂਸਰਾ ਪੂਰਾ ਪਾਰਟ ਅਗਰ ਪੜ੍ਹੋ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਇਹੀ ਪੇਸ਼ਨ ਗੋਈਆਂ ਜਾਂ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀਆਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਜ਼ਬੂਰ ਦੋ ਅਤੇ ਜ਼ਬੂਰ 89 ਉਹਦੀ 35-37 89, 35-37 ਫਿਰ ਯਸਾਇਆ 2:2-4 ਅਜ਼ਾਇਆ ਚੈਪਟਰ 2:2-4 ਫਿਰ ਅਜ਼ਾਇਆ ਅੱਗੇ ਯਸਾਇਆ ਦੇ ਲਿਖਦੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਹਵਾਲੇ ਹੋਰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਅਜ਼ਾਇਆ ਚੈਪਟਰ 4:2-3 ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਚੱਲਦੇ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਯਸਾਇਆ 9:6-7 ਯਸਾਇਆ 11:1-15 ਯਸਾਇਆ 16:5 ਆਇਤ ਯਸਾਇਆ 24:23-23 ਆਇਤ ਯਸਾਇਆ 32:1-4 ਯਸਾਇਆ 40:9-10 ਯਸਾਇਆ 42:1-4 ਯਸਾਇਆ 52 ਯਾਨੀ ਅਜ਼ਾਇਆ 52:7 ਜਰਮਾਇਆ 23:5-28 ਯਾਨੀ ਜਰਮਾਇਆ ਚੈਪਟਰ 5-8 ਆਇਤਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਹਿਸਕੀਏਲ ਚੈਪਟਰ 43:7 ਯਾਨੀ ਹਿਸਕੀਏਲ 43:7 ਡੈਨੀਅਲ ਚੈਪਟਰ 9:44-45 ਅਤੇ ਡੈਨੀਅਲ ਚੈਪਟਰ 7:13-14 ਠੀਕ ਹੈ ਡੈਨੀਅਲ 2:44-45 ਅਤੇ ਡੈਨੀਅਲ 7:13-14 ਇਹ ਬਾਜ਼ ਕਾ ਤੇ ਵਰਸਿਸ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਆਈਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਇਕਦਮ ਯਾਦ ਆ ਜਾਏਗਾ ਡੈਨੀਅਲ 7:13 13-14 ਅਤੇ ਮਾਈਕਾ ਜਾਂ ਮੀਕਾ ਉਹਦਾ 4th ਚੈਪਟਰ ਪੂਰੇ ਜੀ ਬਿਆਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਈਕਾ ਜਾਂ ਮੀਕਾ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮਾਈਕਾ 5:1-7 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਦਾ ਕੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਗੌਰਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਰਾਜ ਥੀਓਕ੍ਰੈਟਿਕ ਮਤਲਬ ਇਹ ਰੱਬ ਥਰੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਹਕੂਮਤ ਯਿਸੂ ਚਲਾਏਗਾ
फिर ओहदे बाद जी मीका 5:1-7 लिख लिया, फिर ओहदे बाद जकरिया 6:12-13, जकरिया 6:12-13, ते जकरिया 14:1-21, ठीक है, मती 5:31-46, यीशु ने भी दसिया सी, मैथ्यू चैप्टर 25:31-46, लूक चैप्टर 1:32-33, लूका 1:32-33, रेवलेशन मुकाशवा प्रकाश की पोथी 11:15, ते 20:1-10, ठीक है, प्रकाश की पोथी 11:15-20:1-10। अच्छा जी, फिर ये असी ये देख रहे हैं कि गवर्नमेंट केड़ी होनी है, सो ये इस तरह होएगी जदों हजार साल बादशाही शुरू होएगी, दाऊद नबी फिर इसराइल के 12 गोथां उत्ते दोबारा ये बादशाह होएगा अंडर जीसस, यीशु दे अंडर ये ऑल इन ऑल दे यीशु होना है, उदे थले ये दाऊद नाल भी वादे हुए देने जी के वे फिर दोबारा हजार साल बादशाही चे 12 गोथां या 12 कबीलियां उत्ते बादशाह होएगा। ये जरमाया यर्मिया 30:9 यानी यर्मिया 30:9 आए, ते हिजकीएल 34:24, हिजकीएल 34:24, ते इजकीएल 37:24-28, यानी हिजकीएल 37:24-28, ते होशिया चैप्टर 3:4-5। देखो जी ये जे नहीं भाई एक वर्ष तो काम नहीं, ये तो खुदा ने पहले ही दसिया सारा प्लान बाइबल दे विच के आइंदा आने वाली गल्लां दी भविष्यवाणी भविष्यवाणी बोलते नहीं भविष्यवाणी। फिर जनाब ये किस किस्म की गौरमेंट होएगी, ये विच होएगा कि जड़े यीशु दे 12 चुने गए अपोसल रसूल ते आदम तो लैके हजार साल बादशाही तक दे संत या ओ जड़े रैप्चर वेच या पहली पुनरअथान दे वेच होंगे, है ना, पुनरअथान तक वो शामिल होंगे, ठीक है, और इस बादशाही च ओ भी शामिल होंगे। साम्स 149:5-9 दे विच इहदा जिक्र हैगा, अगे डैनियल चैप्टर 7:18-27, बड़ी वर्सेज है पर मैं चाहवांगा बोलां ताकि जिन्हां ने स्टडी करनी है वो खुल के स्टडी करन। शायद यह जिहड़ियां गल्लां असी शायद एक घंटे च ही दस रहे हैं, उन्हां दे 2 महीने लग जा लगने चाहिए ने। सो डैनियल चैप्टर 7:18-27 हो गई सी, ते फिर मैथ्यू चैप्टर 19:28, मती 19:28, पहला करंथियां 4:8, फर्स्ट करंथियां चैप्टर 4:8, सो पहला करंथियां 6:2, मतलब है पहला करंथियां 6:2, मैं तेज तो नहीं बोल रहा सर, ठीक है, अच्छा, ते पहला करंथियां 6:2, एफिशियन चैप्टर 2:7, इफसियां 2:7, दूसरा तमोतियस 2:12, अबरानियों 11 पार्ट पूरा जे, ये बड़ा विश्वास दा फेथ दा चैप्टर है, ये विच भी ये पूरा होएगा कि केड़े रसूल ते आदम तो लैके हजार साल बादशाही दे सारे सन, ते ओ जड़े अगों एंटी क्राइस्ट दे दौर दे विच शहादतियां दे के जाणगे ओ लोग, इस की कहंदे ने उदों तक दे सारे सार सिद्धी गल। सो लिख लिया जबूर लास्ट केड़ा लिखा हिब्रू चैप्टर 11, रोमन चैप्टर 8:17, रोमियो 8:17,
सो दूसरा थसलनीकियां एक दी चार तो लैके सत्त सैकंड थसलोनियन चैप्टर वन वर्स फोर टू सैवन रेवोल्यूशन चैप्टर वन वर्स सिक्स प्रकाश की पोथी मुकाशवा एक दी छे रेवोल्यूशन या प्रकाश की पोथी दो दी छब्बी ते सताई ते फिर कुछ रेवोल्यूशन दे होर लिख लो रेवोल्यूशन पांच दी नौ तो दस ते ग्यारह दी पंद्रह बारह दी पांच हैं जी ते बी दी चार तो छे अच्छा फिर दोबारा बोलना पांच दी नौ तो दस ग्यारह दी पंद्रह बारह दी पांच वी दी चार तो छे बाई दी पांच पंजवी है पंजवी या पंजवी ट्वेंटी फिफ्थ वर्स पंजवी है फिफ्थ हाँ जी पंजवी अच्छा सो ये हम ये इस अपना टॉपिक ही है साड़ा कि यह गौरमेंट किस किस्म की होगी ये फिर सारे संतां का न्यामी होना है यसू तो लै गया इब्राहम तो यसू तक दियाँ वह सारिया जबूर अठाठ दी अठारह ठीक है तो वो देख लो इफसियां चार दी अठवीं आए है ना ये सारे चले गए ने उत्ते लेकिन इन्हां दी इन्हां नूं रिवार्ड दे लई इन्हां दा भी की कहेंगे दिते जाणगे इन्हां दे कम्मां दे मुताबिक चर्च दी ते ओ पार्ट ओ लोग जिहड़े तैयार होणगे अबरानियां नौ दी अठाई दे मुताबिक ओह ते यसू नाल चुके जाणगे बाकी थले रह जाणगे यसू दे विरोधी दे फिर वह शादियां दे के ते उत्ते आणगे इन्हां दियां फिर रिवार्ड जरूरी ने अजर देने क्योंकि रिवार्ड्स दे मुताबिक इस हकूमत दे विच उन्हां नूं ओहदे दिते जाणगे तू मिनिस्टर है तू प्राइम मिनिस्टर है या है ना ओहदे समझ दिते जाणगे क्योंकि पुराने नेम दे देखो ए खुदा किसी की तरफदारी नहीं करता कि नहीं करता ये हूँ असी सानू समझना चाहिए कि पुराने नेम के संतान ने नए नेम के जड़े बिलीवर ने उन्होंने बहुत व्डे काम किए ने ते की ख्याल है कि जो उन्होंने काम किए ने ते असी नारे मारते रहिए जी असी उन्हां नाल चंगे आ नहीं ए, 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 एक बड़ा वड्डा सवाल है कि उन्हां दा जिहड़े दर्जे ने या उन्हां दे रैंक्स वो उन्हां दे कम्मां दे मुताबिक होणगे जी मिसाल दे तौर ते कि हनूक ने जिहड़ा काम कर लिया इब्राहिम ने मूसा ने एलिया ने ते एक ही ख्याल है ये फिर हुण मेरे जे बंदे दे कहीए कि वो थले ही रहण नहीं उन्हों का देखा जाएगा ये बहुत एक गल है वो रिवार्ड उन्होंने वो मुताबिक उन्होंने कि यार ओहदे मिलने ओहदे ठीक है पोजिशन मिलनगे तो ये एक बड़ा सवाल है जरा सू बिलीवर देखना चाहिए इसलिए सानू भी वध के काम करना चाहिए क्यों जे वो इसलिए कि असी नवे नेम पैदा हुए हैं इसलिए असी बड़कों पर मारीे नहीं चलो ये बाइबल का फैसले ये बहुत इंपॉर्टेंट जी जसविंदर जी इनू तुसी लाजमी प्रीच करोगे कितने कहावतां प्रोवर्ब्स चौबी दी बारह जबूर भजन या ठीक है जबूर बाहठ दी बारह साम्स 62 दी बारह जरमाया चैप्टर 31 वर्स 16 रोमन्स चैप्टर 14 वर्स 12 रोमिया 14 दी 12 ठीक है ये हिसाब होना जे ये पता की है ये नरखां दी गल नहीं होंदी तुसी इनू बड़ा खुल के बयान करदे हो बल्कि ये जिहड़े काम असी उन्होंने भी किए पुराने संतां ने जिहड़े संत जिहड़े यसू दे रसूल या जिन्हां ने भी किए ने सारयां नू इसलिए हिसाब होना है कि उन्हां नू रिवार्ड दिते जाण उहदे मुताबिक उन्हां नू ओहदे दिते जाण ठीक है फिर पहला दूसरा करंथियां पांच दी दस ते ग्यारह ठीक है जी तो पहला करंथियां
सॉरी पहले लिखाना सी, पहला करंथियां 3:11 तो 15 ते दूसरा करंथियां 5:10 ते 11 ते यकूब यकूब जेम्स चैप्टर 2 वर्स 21-25 यकूब 2:21 तो 25 द बुक ऑफ रेवलेशन मुकाशवा प्रकाश की पोथी 14:12 ते फिर 20:12 तो 15 हाँ जी ते फिर 22:12 अच्छा हूँ ये ना ये चूंकि असी देख रहे हैं कि ये की कहते ने गौरमेंट दे वेच ये पूरा राज्य राज्य दे वेच जिहड़ी गौरमेंटा बनदियां ने उहदे वेच फिर मिनिस्टर्स ते होर सारे होंदे ने सो इहदे वेच कई लोग इस बादशाही शामिल ही नहीं हो सकणगे ये भी नोट करने वाली गल है उन्हां दा कोई हिस्सा नहीं होएगा जींदे ते होणगे मैथ्यू मती 18:1-13 मती 18:1-13 लूका 9:62 लूक चैप्टर 9:62 लूक चैप्टर 14:27 लूका 14:27 यूहन्ना 3:3-5 देखो किन्ने हवाले जे ये लोग उस दे विच उन्होंने ये विच कोई हिस्सा नहीं होएगा आम जनता दे तौर ते ही होणगे पर वो कहणगे सानू ही कोई कोई MPA वगैरह बन जाइए नहीं यूहन्ना 3:3-5 रोमन्स 8:9 पहला करंथियां 6:9-10 ठीक है फर्स्ट करंथियां चैप्टर 6:9-10 गलतियां 5:19-21 अफिजियन इफसियां 5:5 यानी अफिजियन चैप्टर 5:5 सो सेकंड टिमेथी चैप्टर 2:12 दूसरा तमोतियस 2:12 फिर अबरानिया 12:14 अबरानिया हिब्रू चैप्टर 12:14 फिर पहला यूहन्ना 3:10 फर्स्ट जॉन चैप्टर 3:10 फिर रेवलेशन 20:15 ते इहदे विच असी ये देखिया है कि एक किस किस्म की गवर्नमेंट होएगी ते केड़े लोग इहदे विच उन्हां नूं ओहदे दित्ते जाणगे ठीक है इसलिए उन्हां दा न्याय होना जरूरी है नरखां की गल नहीं हो रही कि उन्हां दे कम्मां दे मुताबिक जिस तरह पालूस कहिंदा दूसरा पालूस नहीं कहिंदा दूसरा करंथियां 5:10 है ना कि सानू सारयां नूं रोमन्स 14:12 सानू सारयां नूं हिसाब देना पैणा है सो इहदे बाद हुण जी इस हुकूमत दा कैपिटल कित्थे होएगा राजधानी या दारुल हकूमत कित्थे होएगा जिस तरह इंडिया पाकिस्तान ते होर मुल्कां दे साढ़े कैनेडा दा ते कित्थे आटा हाँ जी उत्थे सो इहदा राजधानी ये जिहड़ी है इसराइल दा यरूशलम दोबारा जिहड़ा बनेगा हुण नहीं जिहड़ा दोबारा तैयार होएगा हैं जी उहदे नाल कई गुणा तेज आला होएगा जलाली होएगा वह होएगा तो ये दुनिया का कैपिटल होएगा दुनिया का खाली इसराइल का दुनिया का वर्शिप का कैपिटल होएगा क्योंकि उदो सारी एको ही गवर्नमेंट होनी सारी दुनिया से यसू दी गवर्नमेंट एको ही गवर्नमेंट होनी है पूरी दुनिया से फिर उदा कैपिटल होगा हाँ यानी इनू कह लो कि गवर्नमेंट सीट उत्थे ही होएगी राजधानी ठीक है इतों हुकूमत पूरी दुनिया उत्ते चलाई जाएगी बिल्कुल ठीक कह रहे हो देख लो कितने लिखा है मैं कहना पुराने नेम तो यह भविखबाणियां हुई ने देखो प्रभु यीशु मसीह दे जन्मे दे लई यानी शब्द दे शब्द जड़ा आदि विच शब्द सी शब्द परमेश्वर दे नाल सी ते शब्द ही परमेश्वर सी वो शब्द ने फिर दे धार लिया वो दे
धार जदों दे धार लिया तो फिर असी देखने हैं कि वह यसु की सूरत आ गया, लेकिन ये भविखवाणी पहला इतिहास फस्ट क्रॉनिकल चैप्टर 23-25 दे वेच ये सारा ये दस रहा है कि इतों ही हुकूमत चलाई जानी है। कि लिखा सर फस्ट क्रॉनिकल चैप्टर 23-25 तो फिर सैकेंड इतिहास या तारीख 35:4-7 सैकेंड क्रॉनिकल्स चैप्टर 35:4-7 साम्स या जबूर 48:8 ये हूँ देखो यसाया 2:2-4 लैके कि अजाया चैप्टर 2:2-4 तो लैके 11:11 अच्छा नहीं सॉरी इनू कट दो अजाया चैप्टर 2:2-4 फिर अजाया चैप्टर 11:11 तो लैके अजाया 12:6 तक इनू जरा ठीक कर जरा दोबारा तुम दस दो। हाँ जी पहला पहले कैसे कि साम 48:8 जी उस तो बादगा इजाया 2:2-4 ठीक है तो फिर हैगा है इजाया 11:11 तो लैके इजाया 12:6 तक वाह। हाँ जी फिर यरमिया 17:5 हाँ जी हिजकीएल 34 या हिजकीएल 34:1-31 इज़ेकियल चैप्टर 43:7 आए ते यूएल 3:17-20 आए जोल चैप्टर 3:17-20 आए 3:17 हाँ यूएल है ना। फिर माइका या मीका 4:7 जकराया 8:3-23 आए तक जकराया चैप्टर 8:3-23 जकराया 14:1-21 द बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 15:18 यानी चेलें दे करतब 15:1-18 आए तो ये असी देखे कि एक कैपिटल दे लिए कि कित्थे होना है जितों पूरी राजधानी पूरी दुनिया में कंट्रोल किया जाए कॉन्सैप्ट क्लीयर होता जा रहा है। तो फिर अगे देखिए इस बादशाही की हद की होएगी यानी हदूद की होएगी एक्सटेंट की होएगी ये वर्ल्ड वाइड होएगी तो ये वधदी जानी है हौले हौले जिस तरह हर बादशाही नहीं थोड़ी जी वधदी है यानी इहदे विच रिबेलियन ते पाप नहीं होना ठीक है वो नहीं होना तुसी कहने वधदी जानी है ये मतलब इहदे विच लोग पैदा होंदे जाणगे होर लोग नस्लां उदों ये पैदा होंदियां जाणगियां। हाँ नहीं जो वधदी जानी कहने इदां तां नहीं वी पहला थोड़ी जगह तो शुरू हो गए हौली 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 वधदी सारे देश से सारी दुनिया से जाऊगी जब शुरुआत सारी दुनिया से शुरुआत ही इस्टैबलिश हो जानी है लेकिन वधण तो मुराद ये वे कि ग्रोथ यानी उदों भी बच्चे पैदा होंगे जाएंगे शायद उन्हों कि बयान कर दो थोड़े पापूलेशन बढ़ूगी पापूलेशन लेकिन पाप तो बगावत नहीं बढ़ेगी वो नहीं वो नहीं होगी अजाया चैप्टर 9:6-7 अजाया चैप्टर 11:9 यानी यसाया 9:6-7 यसाया 11:9 जबूर 72:8 साम्स 72:8 जबूर साम्स 97:9 97:9 डैनियल चैप्टर 7:13-14 मीका 4:1-3 माइका चैप्टर 4:3 जकराया चैप्टर 9:10
ਤੇ ਜ਼ਕਰਾਇਆ ਚੈਪਟਰ 14 ਫਸਟ 21 ਵਰਸਿਸ, ਜ਼ਕਰਾਇਆ 9 ਦੀ 10, ਜ਼ਕਰਾਇਆ 14 ਦੀ 1 ਤੋਂ 21, ਤੇ ਰੈਵਲੇਸ਼ਨ ਚੈਪਟਰ 11 ਵਰਸ 15। ਠੀਕ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਏ ਵਧੂ ਗਏ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਉਮਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹੋਏਗੀ? ਦੇਖੋ ਜੀ, 1000 ਸਾਲ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਮਰੇਗਾ, ਕੋਈ ਡੈਥ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹਾਂ। ਅਤੇ ਜੇ ਕੋਈ 100 ਸਾਲ ਦਾ, ਉਹ 100 ਸਾਲ ਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਸਮਝੋ ਐਵੇਂ ਹੀ ਹੈਗਾ, ਬਚਪਨ 'ਚ ਹੀ ਮਰ ਗਿਆ, ਉਹ ਤਾਂ ਬਚਪਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਜੇ ਕੋਈ 100 ਸਾਲ ਦਾ ਮਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਬਚਪਨ 'ਚ ਹੀ ਮਰ ਗਿਆ, ਹਾਂਜੀ। ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਓ ਇੱਥੇ ਦੇ, ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਬਚਪਨ 'ਚ ਹੀ ਮਰ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ 100 ਸਾਲ ਦਾ ਕੋਈ ਕੂ ਮਰ ਗਿਆ ਜੀ ਕੋਈ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇਸ ਇਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਰਿਆਇਆ ਜਾਂ ਜਨਤਾ ਕੌਣ ਹੋਈ? ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਕਰ ਲਈਏ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 4 ਮਿੰਟ 'ਚ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਅੱਛਾ, ਇਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਇਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ 'ਚ ਕਈ ਲੋਕ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਲਿਖ ਲਈਏ, 25 ਦੀ ਵੀ ਕਈ ਲੋਕ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ ਇਸ 1000 ਈਅਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। 25 ਦੀ 20, 13 ਦੀ 49 ਅਤੇ 50, 13 ਦੀ 49 ਅਤੇ 50, ਅਤੇ 24 ਦੀ 45 ਤੋਂ 51, ਅਤੇ 25 ਦੀ 25 ਤੋਂ 28, ਅਤੇ 31 ਤੋਂ 46। ਓਕੇ, ਮੈਥਿਊ ਚੈਪਟਰ 25 ਵਰਸਿਸ 25 ਟੂ 28, ਅਤੇ ਫਿਰ 31 ਤੋਂ 46, ਰੈਵੋਲੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੀ ਪੋਥੀ ਮੁਕਾਸ਼ਵਾ 14 ਚੈਪਟਰ 14 ਦੀ 9 ਤੋਂ 12, ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੈਟਾਗਰੀ ਦੇ ਲੋਕ ਇਸ ਵਿੱਚ ਆਉਣਗੇ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਖਤਮ ਹੋਣਗੇ, ਇਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਕੌਮਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਆਉਣ ਤੱਕ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ 'ਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੱਕ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੱਕ ਕੀ ਰਹੂਗਾ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਫਾਰ ਐਵਰ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਕੌਣ? ਉਹ ਕੌਮਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੈਰ ਕੌਮਾਂ ਨੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਆਉਣ ਤੱਕ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹੋਗੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਹਵਾਲੇ ਨੇ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਇਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਲੇਕਿਨ ਆਹ ਵਾਲੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ? ਸਾਰੀਆਂ ਨੇਸ਼ਨਸ, ਸਾਰੀ ਲੈਂਗੁਏਜਸ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਯਿਸੂ, ਇਸ ਲਈ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਆਣ ਯਿਸੂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਯਾਰ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮਸੀਹੀ ਚੱਕੇ ਗਏ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਪੁਰਾਣੇ ਉਹ ਤਾਂ ਆਉਣ ਸਾਰੇ, ਉਹ ਨਾਲ ਯਿਸੂ ਦੇ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਆਉਗੇ, ਲੈਂਡ ਕਰੂਗੇ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਾਜ ਤਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ, ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਹ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਟਰਬੂਲੇਸ਼ਨ, ਗ੍ਰੇਟ ਟਰਬੂਲੇਸ਼ਨ 7 ਸਾਲ ਦਾ ਖਤਮ ਹੋਣਾ, ਲੋਕ ਦੁਨੀਆਂ ਹੋਣੇ ਨਾ, ਅਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵੀ ਡੱਕਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਹਾਂ ਡੱਕਿਆ ਜਾਣਾ, ਯਿਸੂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਝੰਡਾ ਗੱਡ ਦੇਣਾ, ਅਤੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹੋਣੇ ਆ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ, ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਰਾਜ ਕਰਨਾ ਨਾਲ ਮਸੀਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਕੌਮਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਕੌਮਾਂ ਦੀ। ਹਾਂਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਇਹ ਪਾਪ ਯੇ ਵੋ, ਉਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਅਤੇ ਪਾਪ ਕਿੱਥੇ ਹੋਣਾ? ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਵਕਤ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਨੋ GST ਐਂਟਰੀ। ਅੱਛਾ, ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲੇ ਯਿਸੂ ਦੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਲੋਕ ਹੋਣਗੇ, ਉਹ ਹੋਊਗੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 1000 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੀ ਇਸਰਾਈਲ ਕੌਮ, ਖੁਦਾ ਨੇ 70 ਕਿੰਨੇ 40 ਸਾਲ ਫੇਰੇ ਲਾਈ ਰੱਖੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਨਸਲ ਮੁੱਕ ਜਾਏ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਨਵੀਂ ਨਸਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਯਸ਼ੂਆ ਦੇ ਥਰੂ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਲੈਂਡ 'ਚ ਚਲੇ। ਇੰਝ ਹੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਜਿਹਨੇ ਇੱਥੇ ਇਹ ਲਿਖੇ ਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਮੁੱਕ ਜਾਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਹੀ ਹੋਣਗੇ, ਉਹ ਰਹਿਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਿਆਹ ਹੋਣਗੇ, ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਆ ਰਿਹਾ।
चलो डैनियल पढ़ लो पर तुसी पहला क्या सगा ये जड़ियां कौमा ये सदा ले रह गया हजार साल बादशाही और ओदे बाद भी जो तुसी कह रहे हो कौमा सदा ले रह गया जिहड़ा मतलब जिहड़ा इंसान उस टाइम पैदा होया आ जिहड़े यीशु दे विच विश्वासी आ गए जिहड़े नहीं विश्वासी हैगे उन्हां ते रूल करना है हां हां जी रूल करना है ते जिहड़े ओह गैर विश्वासी आ जिन्हां ते रूल करना है ओह भी यीशु नूं मन्नणगे करो ते पर फिर ओह मतलब तुसी कहिंदे आ ओह हजार साल ओह कोई मरूगा नहीं पर मरूगे बच्चे पैदा हुंदे रहूगे उन्हां दे हाँ जी हाँ मरूगे पर बच्चे पर ये विच करना की पर वो मतलब पर एक गल है वचन च लिखा भी वह जे कोई ओदे विच कोई 100 साल का मर गया तो बहुत कहना बचपन च ही मर गया वो तो लंबी उम्र होगी हाँ जी अच्छा हूँ ये जी गल हूँ कर रहे हैं तुम ये भी क्या भी वह मरूगे नहीं मतलब हाँ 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 चलो पढ़ो हाँ जी ए गल बहुत क्योंकि ये ना बहुत ही अच्छी गल है जिन्हें सवाल ये करिए उन्ने चंगे ने देखो डैनियल 7 दी हुण ये पढ़नी पैनी है क्योंकि सवाल किया है तो हुण पढ़ना तो पैना ही है पढ़िया नहीं अच्छा कुछ बता है ना नहीं वो फिर वो साढ़े हाँ लेकिन एक ना पढ़ दे चलो तो असी कर रहे सर वो सारिया कौम वो जबाना बोलने वाले लैंग्वेजिज ते सारे लोग उदी यसु की खिदमत करनगे ते उदी बादशाही च उदी डोमीनियन दे विच हमेशा तक रहणगे अगे पढ़ो अच्छा पहले हवाले डैनियल 7 दी 13 14 18 22 तो 27 यसाया 22 तो 27 क्योंकि हुण तुहानू हवाले ज्यादा सानू मिलने चाहिए ने उहदे बाद जी यसाया 9 दी 6 ते 7वीं आए उस हैं ते जकराया 14 दी पहली 21 आए था 14 दी पहली 21 हाँ फर्स्ट 21 वर्सेस लूका नए नेम च भी एक पढ़ देना लूका 1 दी 32 तो 35 1 दी 32 तो 35 ते रेवलेशन 11 दी 15 ठीक है सो डैनियल का पढ़ दो ते लूका का पढ़ दो विच कर लो टाइम भी हो गया जी ओ अच्छा जी सो फिर नेक्स्ट कर नेक्स्ट कर लेंगे हालेलुया फिनिश कर दे जी हालेलुया थैंक यू परमेश्वर पिता आप दा शुक्र करते हैं इस समय दे लिए आप दे वचन दे लिए जो कुछ भी पढ़िया गया बोलिया गया सुनिया गया समझिया गया पवित्र आत्मा द्वारा वो साढ़े अंदर वस जाए परमेश्वर पिता आप जी की मर्जी पूरी होवे और आप दे राज दे लई तैयारी होवे आप दे राज दे लई वरती जाए परमेश्वर पिता और ये सारा वचन यीशु के पवित्र लोग विच ढकदे हैं सील करते हैं ताकि दुश्मन चुरा ना सके और ये सब कुछ मानते हाँ आप दे खलोते पुत्र साढ़े मुक्तिदाता यीशु मसीह के नाम के आमीन।